हेलो गाइस। तो गाइस आज हमारे पास है सरप्राइज एग, लिकेबल्स, किंडर जॉय एंड जेम्स। तो गाइस आज हम इन सब की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चलिए स्किप करते हैं अनबॉक्सिंग। स्टार्टिंग में ही आधा खुल गया है। इसमें कुछ एरोप्लेन जैसा कुछ लग रहा है, इसे हम वीडियो के लास्ट में देखेंगे। इसमें शायद कुछ जेम्स जैसा है, सरप्राइज है। इसे हम आपको बाद में वीडियो के लास्ट में दिखाएंगे। चलिए गाइस अब इसकी तो हो गई है। अब कौन से कलर को ओपन करूँ? पिंक, पर्पल, ब्लू। चलिए पिंक का ओपन करते हैं। गाइस चलिए इसे ओपन करता हूँ मैं। स्टार्टिंग में यहाँ पर सरप्राइज जैसा कुछ है और ये भी सेम ही लग रहा है दोनों। वीडियो के लास्ट में हम देखेंगे क्या है। गाइस अब कौन सा ओपन करूँ, पर्पल या ब्लू? चलिए गाइस पर्पल करते हैं। गाइस ये यहाँ से शायद थोड़ा सा टूटा हुआ है या फिर ओपनिंग का। गाइस ये कुछ एरोप्लेन जैसा लग रहा है, क्या है वीडियो के लास्ट में हम देखेंगे। इसे भी रख देते हैं। गाइस अब तो ये लास्ट बचा है सरप्राइज एग के में। इसे भी ओपन कर ही देते हैं। ये तो हाथ से ही मैं ओपन कर लूँगा। गाइस ये तो सेम निकल रहा है। ये भी सेम, पता नहीं क्या है ये। गाइस अब खोलेंगे हम लोग जेम्स को। ये जेम्स कहाँ से? तो गाइस ये जेम्स का मैंने हाथ से ही कर लिया है अनबॉक्सिंग। यहाँ पर कहाँ से खोलने का? गाइस ऐसा चूड़ी ऐसा है। वाओ गाइस ये बहुत ही ज़्यादा टाइट है। इसमें तो है जेम्स, पूरा भरा हुआ था जेम्स। देखिए दोनों सेम ही लग रहे हैं मुझे। गाइस ये भी कुछ पटल जैसा लग रहा है, क्या है ये हम वीडियो के लास्ट में देखेंगे। इसे भी गाइस अब हम अनबॉक्सिंग करेंगे लिकेबल्स की। इसमें खुद ही ओपन का ऑप्शन है, ओपन करके देखते हैं। गाइस ये हो गया है ओपन। इसमें देखें क्या है। गाइस इसमें मुझे कुछ टैंक या कार जैसा कुछ दिख रहा है, देखेंगे वीडियो के लास्ट में से भी। और इसमें गाइस खाने की चीज़ है जो मैं आपको वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगा। तो गाइस बाय मैं भी करना है। खोलो क्या? हाँ आओ बैठो, खोलो। गाइस खुल गया। गाइस ये देखिए, इस पे तो ये चॉकलेट, ये तो खाने की चीज है गाइस। गाइस ये देखिए इस पे क्या निकला है। हम वीडियो के लास्ट पे देखेंगे इसको भी। गाइस आप देखते हैं, इसको ओपन करते हैं। गाइस ये थोड़ा हैवी पैक है शायद, से नहीं हुआ है। गाइस खुल गया। ये देखिए दूसरा पैकेट। इससे क्या निकला है? ये तो कुछ कंघी जैसा निकला है। हम इसको लास्ट में देखते हैं वीडियो के। आदि आपका हो गया, अब आप उठ जाओ। हो गया ना अनबॉक्सिंग? तो गाइस इट्स फैक्ट टाइम। एक छोटा सा फैक्ट जानने के बाद हम लोग इनमें से देखेंगे कि कौन से टॉयज हैं। 5 से 7 मिनट तक अपनी सांस रोक सकती है, जो कि इंसान बिल्कुल भी नहीं कर सकते। और
डॉल्फिन मछली अपनी एक आंख बंद रखकर एक आंख खुली रखकर भी सो सकती है, जो कि इंसान बिल्कुल नहीं करते। और गाइस, आप डॉल्फिन मछली बहुत फ्रेंडली भी होती है, आप उनके साथ खेल भी सकते हैं। आपको ये फैक्ट जानकर कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। ओके गाइस, ये टॉयज ओपनिंग करने से पहले मैं आपको एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ। मैं इन सब टॉयज की गिव अवे करूँगा और आपको गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे। आपको अपना नाम और आपको जो चाहिए उसका नाम कमेंट में लिखना है और अपना एड्रेस लिखना है कमेंट में। तो गाइस चलिए इनकी अनबॉक्सिंग करते हैं। गाइस इसे काट लेते हैं। गाइस ये तो खाने का है, जैसे कि इसमें खाने का किंडर जॉय में मिलता है। ये स्टिकर्स हैं गाइस। इसमें क्या है, ये व्हील्स वाले ऐसे कार है। गाइस चलिए इसे काट लेते हैं, क्या निकला होगा। इसमें भी ये स्टिकर्स हैं यहाँ चिपकाने के लिए। तो गाइस ये निकला है हमारा स्टिकर से चिपका सकते हैं हम लोग। और ये क्या है देखते हैं गाइस। चलिए मैं काट लेता हूँ। गाइस अब हम ओपन लगाते हैं। इसमें तो कुछ कार जैसा दिख रहा है। गाइस ये ऐसा चलने वाला है, स्पाइडर जैसा है। गाइस ये भी सेम ही है। गाइस अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं क्या होगा। वाह गाइस ये भी सेम ही है जैसे कि मैंने आपको बताया था। लगा के देखते हैं लगेगा कि नहीं। चला के यहाँ पर थोड़ा सा कपड़ा है तभी अच्छे से चल नहीं पा रही है। अब इसे चला के देखते हैं। ये मेरे एक बार निकल चुका है। इसकी मैंने एक वीडियो बनाई थी सरप्राइज एक्ट की, अगर आपने नहीं देखी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाली, आप देख सकते हैं। गाइस ये शायद एरोप्लेन ऐसे है, ऐसा। गाइस चलिए अब इसे देखते हैं क्या होगा। गाइस इसे भी लगा ही देते हैं। गाइस ये भी लग ही गया है। ये भी ऐसे चलाने वाला है। ये तीनों सेम है। और गाइस ये देखते हैं क्या निकला है। इसके साथ ये भी मिला था, देखते हैं क्या है गाइस। लेकिन अभी मुझे ये समझ आ रहा है कैसे लगाना है। शायद से ऐसा है ये गाइस। तो गाइस ये भी रख देते हैं साइड में। ओ वाव, ये तो गाइस मैग्नीफाइंग ग्लास जैसा है। कुछ वर्ड्स हैं क्या? ये छोटे छोटे वर्ड्स हैं, इन्हें मैं देखता हूँ। जी हाँ गाइस ये मैग्नीफाइंग ग्लास ही है, देखिए। तो गाइस ये थी हमारी अनबॉक्सिंग। और ये भी मैं आपको एक काट के दिखाई देता हूँ। इसमें डाल देता हूँ और दिखाता हूँ आपको। ये देखिए। तो गाइस ऐसे जेम्स निकलते हैं जो हम 5 रुपए के खाते हैं। तो गाइस ये थी हमारी अनबॉक्सिंग। आपको ये वीडियो कैसे लगी और आपको फैक्ट जानकर कैसा लगा मुझे कमेंट में बताएं। और गाइस गिव अवे के बारे में मत भूलिएगा। मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और अगले वीडियो में मैं एक लकी पर्सन का नाम लकी ड्रॉ में निकालूंगा।